सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल हेल्प चैनल को, दबाएं इस बेल आइकन को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, हम सभी लोग फ़ोन का यूज़ तो करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके फ़ोन का यूज़ करने में मेन इम्पोर्टेंट भाग क्या है? दोस्तों, आपके फ़ोन की रिंगटोन्स। दोस्तों, आपके फ़ोन के अंदर ऐसी रिंगटोन होनी चाहिए जब आपके पास किसी की कॉल आए तो आपके पास वाला खड़ा होकर आपसे ये पूछे कि आपने ये रिंगटोन कहाँ से यूज़ की। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कुछ ऐसी 3D रिंगटोन के बारे में जो 2018 की बिल्कुल लेटेस्ट है। अगर आप उन रिंगटोन का यूज़ करते हो तो जब भी कभी आपके पास किसी कॉल आएगी तो आपके साइड वाला आपके पास जाएगा और आपसे बोलेगा कि आपने ये रिंगटोन कहाँ से डाउनलोड की। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर करना और कमेंट जरूर करना कि आपको ये रिंगटोन कैसी लगी। तो उस तरह की रिंगटोन को यूज़ करने के लिए आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगी। एप्लीकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, तो वहाँ पर जाकर आप उस ऐप को डाउनलोड कर लेना। इस तरह से इंटरफेस आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो यहाँ पर मैंने इस ऐप को ओपन किया, इस तरह से इंटरफेस आपको यहाँ पर नजर आएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ रिंगटोन दिखाई दी जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको कोई भी रिंगटोन प्ले करके नहीं दिखाऊंगा, तो यहाँ पर सिर्फ आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको रिंगटोन सेट करनी है और किस तरीके से आपको अपने रिंगटोन को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आपको राइट साइड में एक ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप अपने रिंगटोन को प्ले कर सकते हैं। किसी भी रिंगटोन को आप प्ले कीजिए, इस तरीके से आपकी वो रिंगटोन प्ले हो जाएगी। अब आपको कोई भी रिंगटोन यहाँ पर अच्छी लगती है, यहाँ पर आपको काफ़ी रिंगटोन मिल जाएंगी। जो रिंगटोन आपको अच्छी लगे उस रिंगटोन को आप यहाँ से सेलेक्ट कीजिए। आपको यहाँ पर 2018 की लेटेस्ट रिंगटोन मिल जाएगी। अब मान लीजिए मुझे ये रिंगटोन अच्छी लगी, ये रिंगटोन मैंने प्ले की। अब इसके लेफ्ट साइड में आपको प्लस का एक आइकन दिखाई देगा, यहाँ पर आप क्लिक कर देना। फिर आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ फर्स्ट मिलेगा डिफ़ॉल्ट रिंगटोन। इस रिंगटोन को आप सभी कॉन्टैक्ट को सेंड कर सकते हैं, यानी कि किसी का भी कॉल आएगा तो आपकी ये रिंगटोन प्ले होगी। फिर मिलेगा आपको नोटिफिकेशन साउंड, फिर मिलेगा अगर आप इसको अलार्म पर सेट करना चाहते हैं, फिर मिलेगा आपको कॉन्टैक्ट। अगर आप ये रिंगटोन किसी एक पर्टिकुलर कॉन्टैक्ट के लिए सेट करना चाहते हैं, मान लीजिए आपकी गर्लफ्रेंड है और आपको स्पेशली इस रिंगटोन को उसके नंबर पर सेट करना चाहते हैं, तो कॉन्टैक्ट पर आप क्लिक करना और यहाँ से आप इस रिंगटोन को अपने उस गर्लफ्रेंड के नंबर पर सेट कर लोगे। अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, यहाँ से आप इस रिंगटोन को डिलीट कर सकते हैं। फिर इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ वॉलपेपर भी इस ऐप के अंदर दिए गए हैं, जो कि काफ़ी अच्छे वॉलपेपर है। यहाँ से आप वॉलपेपर को भी अपनी स्क्रीन के ऊपर सेट कर सकते हो। लेकिन जो मैन है यहाँ पर आपको रिंगटोन, काफ़ी अच्छी रिंगटोन आपको यहाँ पर मिल जाती है 2018 के लेटेस्ट। आप प्लीज़ एक बार इन रिंगटोन का यूज़ जरूर करना। ऐप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, वहाँ पर जाकर आप इस ऐप को डाउनलोड जरूर कर लेना और कमेंट जरूर करना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, और अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, फिर मिलूंगा एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।